सपनों का दिव्यलोक एस्ट्रो ड्रीम्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी, जय गुरुदेव। प्रिय दर्शकों, स्वप्न में वृद्ध व्यक्ति या भगवा पहने हुए जटाधारी साधु दिखाई दे तो यह स्वप्न शुभ होता है या अशुभ होता है, आज हम यह जानेंगे। यदि आपने सपनों का दिव्यलोक एस्ट्रो ड्रीम्स चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर स्वप्न विश्लेषण, ज्योतिष, प्रेरक प्रसंग एवं धर्म कर्म से संबंधित बहुमूल्य जानकारी दी जाती है। स्वप्न में यदि वृद्ध व्यक्ति आपको आशीर्वाद देते हुए दिखाई दे, प्रसन्न दिखाई दे, तो यह स्वप्न भी अत्यंत शुभ होता है। यदि साधु आशीर्वाद मुद्रा में शांत दिखाई दे तो यह स्वप्न जीवन में शुभ कर्म संपन्न होने को दर्शाता है। जटाधारी साधु हाथ में चिमटा लिए हुए दिखाई दे तो जीवन या सोच में बहुत बड़ा बदलाव आता है। व्यक्ति पूर्ण रूप से धार्मिक बन सकता है या फिर उसकी सोच बदल सकती है। स्वप्न में साधु के पांव छूना भी शुभ स्वप्न है। आपका मन शुद्ध, प्रसन्न व अच्छे कर्मों में लगेगा। तरक्की, उन्नति, प्रगति प्राप्त होगी। सपने में साधु आपसे कुछ मांगते हैं तो यह स्वप्न संकेत करता है कि आपको धार्मिक स्थलों में सेवा या दान करना चाहिए। स्वप्न में साधु की लंबी लंबी घनी जटाएं देखना धन लाभ एवं दीर्घ आयु होने को दर्शाता है। स्वप्न में साधु यदि आपको कोई फल देते हैं तो यह स्वप्न अत्यंत शुभ होता है। मनोकामना की पूर्ति होती है। स्वप्न में साधु यदि आपको दाल या किसी फसल के बीज देते हैं तो जमीन से संबंधित मामलों में विजय प्राप्त होती है। आपके कोई कोर्ट केस चला है, जमीन से संबंधित, या किसी ने जमीन हथिया ली है, आप उसके लिए बहुत परेशान हैं, इस प्रकार का स्वप्न आने पे निश्चित जानिए कि वह जमीन आपकी ही होगी। स्वप्न में साधु की पीठ देखनी अशुभ होती है। यदि इस प्रकार का स्वप्न दिखाई देता है तो आपके अशुभ कर्मों के कारण आपसे आपका भाग्य रूठ सकता है। इस प्रकार का स्वप्न देखने पर अपने शुभ कर्मों में बढ़ोतरी कीजिए। स्वप्न में यदि आप साधु का हाथ पकड़कर जाते हैं तो यह स्वप्न भी एक बहुत बड़े जीवन में परिवर्तन को दर्शाता है। हो सकता है कि आप में आगे चलकर कभी भी, जरूरी नहीं कि उसी समय आपने देखा और उसी समय यह स्वप्न सत्य हो जाए, लेकिन भविष्य में हो सकता है कि आप वैराग्य को धारण कर लें। तो यह था साधु पर स्वप्न विश्लेषण। धन्यवाद। जय गुरुदेव।